एक पुरानी हवेली में एक दर्पण है जो अजीब घटनाओं का कारण बन रहा है। क्या यह सच में श्रापित है? जब सिया ने दर्पण में अपने प्रतिबिंब को देखा, उसके चेहरे पर एक डरावनी मुस्कान थी। क्या यह उसके मन की बात थी? सिया के दोस्तों ने उसे चेतावनी दी, लेकिन वह फिर भी दर्पण के पास गई। क्या वह अपने दोस्तों की बात सुनेगी? एक रात दर्पण ने सिया को बुलाया। टू वॉच द फुल वीडियो, फाइंड द लिंक इन कमेंट एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक, सब्सक्राइब एंड हिट द बेल आइकॉन।